ये देखें आधा किलो ये चिकन बोनलेस हमने ली है और हर बोटी को हल्का हल्का कुचल लिया है। ठीक है, इस तरह कर लिया है। अब इसमें सबसे पहले हम डालेंगे नमक, ठीक है, और अब डालेंगे इसके अंदर 2 टेबल स्पून, पहले कुछ चीज़ें डाल लेते हैं। मैदा, चिकन पाउडर या खाली मैदा? मैदा है खाली, ओके। ये है कॉर्नफ्लावर, ये है 2 टेबल स्पून सिरका, दो टेबल स्पून सोया सॉस, एक चाय का चम्मच मस्टर्ड पाउडर, 1 चाय का चम्मच व्हाइट पेपर, अब इसको अच्छी तरह से मिक्सअप हाथ से करना पड़ेगा, बस यही टोटल स्टाइल से नहीं होता है। यही है। अब इसको मैरिनेट करके रख देते हैं। उसके बाद इसमें हम अंडे में इसको डिप करेंगे और क्रम्स लगाएंगे और इसको फ्राई कर लें और इस तरह से तैयार हो जाएंगे गोल्डन चिकन नगेट्स। अच्छा आपा, मैरिनेशन कितनी टाइम की होनी चाहिए? कम से कम इसको आप 15 से 20 मिनट तो जरूर करें। ओके, ठीक है, बाकी सिरका जरा सा और डाल देते हैं। 15 से 20 मिनट जरूर रखते हैं। और चाहे तो इसी तरह से तैयार करके अंडे की ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करके फ्रीजर भी रख सकते हैं। बस ये हो गया, ये हो गई इसकी मैरिनेशन। ओके, जबरदस्त, क्या बात है। चले जी, मैरिनेशन तो यहाँ पर हमने इसको करने के लिए रख दिया है। अब इसका इंतज़ार है जब तक इसको मौका मिलेगा। जितनी देर तक मैरिनेट होगा उतना जूसी, उतना मज़ेदार होगा। तो जी, गोल्डन चिकन नगेट्स का बस अब सिर्फ फ्राइंग का काम है, वो जानेंगे जब तक आ जाते हैं गोल्डन चिकन नगेट्स। अच्छा जी, माल्टा कुकिंग ऑयल इधर पैन में मौजूद है जो कि हमने डीप फ्राइंग के लिए लिया है और इसमें करेंगे फ्राई। तो चूल्हा जला देते हैं। ठीक है, एक चम्मच ले लेते हैं इसके लिए। और जो मैरिनेटेड चिकन है उसे अब बस कोट करना है हमने अंडे में, क्रम्स में, एंड देन इसे आपा मैं दूं कोई जो? नहीं, ये लेती हूँ, ये अच्छा है। अच्छा, ओके, जो अच्छा, आपको सही लगे। तुम एक वो ले लो बेटा, टिश्यू, प्लेट, उसमें टिश्यू बिछा लो। आप फ्राइज भी लाएंगे साथ में? हाँ। कॉलर से ही बात करते हैं। अमरीन जी फ्रॉम आई एम सॉरी, मुझे तो जी जैसी टीम ने बताया मैंने फौरन कॉल ले ली। प्लीज दोबारा ट्राई करें, हम बात करना चाहेंगे आपसे। अच्छा जी, ये हो गए, हमारी तैयारी पूरी है। अब स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एग वाइट तो नहीं, पूरा अंडा ले सकते हैं? ओके, अब आप ये देख सकते हैं अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। इसके लिए प्रॉपरली वो जो छोटे वाले साइज के, ऐसे आपका क्रम्स की वैरायटी है इतनी ज्यादा। जैसे आपने कल जो क्रम यूज किया वो थोड़ा मोटा वाला क्रम था, जैसे गोल्डन क्रम। वैसे अगर वो यूज करना हो तो उसको पीस भी सकते हैं घर में। हाँ, अगर जैसे घर पे मौजूद है तो परेशान ना हो कि उसमें तो नहीं तैयार हो सकते। ये वैसे आप है ना, साथ साथ आपको वो भी दे रही होती है। हर चीज का हल मौजूद है, अगर करना चाहे। नहीं करना चाहे तो दाल भी नहीं पका सकते। ये आपा की जबरदस्त है बात। चलिए जी, इस तरह से। और अच्छा ये देखिए, सिंगल कोटिंग नहीं हो रही है, आप डबल भी कर रही हैं। और आपको लगे डबल ट्रिपल तो इस तरह से कर सकते हैं। जितनी कोटिंग करना चाहें वो आपकी अपने ऊपर है। और चिकन कल की जो चिकन स्टिक्स थी वो भी आपा ने डबल कोटिंग के साथ बनाई थी, लेकिन क्या मजे की बनी थी, वेरी टेस्टी। वो भी आई एम श्योर आप जब ट्राई करेंगे तो खुश होंगे। अच्छा जी, अच्छा हमें कल किसी ने कोफ्ते की फरमाइश की थी ना? करेंगे, अगले हफ्ते कर लेते हैं ना। ओके, वैसे इतनी सारी आप लोगों ने फरमाइशें कर दी हैं। अब इंशाल्लाह कोशिश करेंगे या तो एक हफ्ता पूरा आपा जितने लोगों ने रिक्वेस्ट की है उसकी करें। जैसे किसी ने कढ़ी की थी, कढ़ी बेसन की भी बनाएंगे, कढ़ी सब्जियों की भी बनाएंगे, कढ़ी
हैदराबादी कड़ी गोश्त की भी बनाएंगे। 3 डिफरेंट वैरायटी कड़ी की, क्या बात है आपा। गोश्त की कड़ी हैदराबाद में बनती है ना, जिसमें ड्रम स्टिक्स भी डाल लेते हैं अगर मिल जाए। जबरदस्त। मैं हैरान हूँ कि ड्रम स्टिक दुनिया की बेहतरीन सब्जी है, सेहत के लिए, जोड़ों के लिए, नज़ले खांसी के लिए, सांस के लिए, और लोगों के घरों में दरख्तों में सड़ रही है और लोग तोड़ते नहीं, और लेने जाओ तो 50 रुपए दर्जन मिलती है। 50 रुपए दर्जन? हाँ, सोचिए, एक दर्जन तो किसी भी यूज में नहीं आती, इतनी सी लगेंगी बनने के बाद। चलिए कॉलर से बात करते हैं, शाहिद साहब फ्रॉम एबटाबाद। ओके, हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप सुनाएं। बिल्कुल ठीक, खैरियत से। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपा जुबैदा से बात करना चाहते हैं, इससे पूछना चाहता हूँ, मैं थोड़ा सा वजन लेस करना चाहता हूँ अपना, कोई टोटका बता दें आपा। वजन कम करना चाहते हैं? अच्छा बेटा, बताती हूँ अभी। जी, वजन लेस करने का। हाँ, बस, और जी कुछ? जी। देखो, वजन कम करने का सबसे अच्छा टोटका है बेटा, सुबह 15 घूंट नीम गर्म पानी के पियो, बिस्तर से उठने से पहले 15 घूंट गिन के, ताकि दूसरे दिन आराम से पी सको। वरना एक गिलास पीते तो नीयत भर जाती, दूसरे दिन काहली आ जाती, कौन पिए। और उसके बाद प्रॉपर नाश्ता करो, ब्राउन ब्रेड है, सेब है, बॉइल्ड एग है, कॉटेज चीज है, ग्रीन टी है, प्रॉपर नाश्ता कर लो। और फिर टाइम देख के, चाहे दफ्तर में हो चाहे कहीं हो, 2-2 घंटे से कुछ खाते रहो। सेब खा लो, केला खा लो, सैलेड खा लो, उबली दाल का सूप पी लो, इस तरह से चीजें करते रहो। अपना वजन करके काम शुरू करो। और रात में 1 मग पानी लो, गरम खौलता हुआ, उसमें 2 दालचीनी के स्टिक्स डाल दो। डाल के तुमने उसको छोड़ देना थोड़ी देर, उसमें शहद मिलाओ, आधा पियो, आधा फ्रिज में रख दो, आधा सुबह पी लो। तुम देखो तुम्हारा वजन कैसे कम होता है। और वॉक करो। इतनी अच्छी जगह है एबटाबाद तो हो, वहाँ तो आप वॉक भी मजे से कर सकते हैं ना, चीजों को एंजॉय करते हुए, देखते हुए। वैसे हाँ, जो लोग वहाँ पर रहते हैं शायद इतना उनको खूबसूरत जगह है। अगर आदमी जहाँ रहता है फिर वो उस जगह की कदर नहीं होती ना। है ना, होती वैल्यू। अब जैसे हम लोग हैं, अब वहाँ जाते हैं तो एकदम खुश हो जाते हैं, क्या जगह है, काश हम भी रह रहे होते उस जगह पर। अगर हम जाते हैं कहीं तो हमें कराची कितना याद आता है। हाँ, वैसे अपनी जगह भी फिर याद आती नहीं याद आती है। ये भी बात है। ऑलराइट, चलिए जी, अंडे की कोटिंग, क्रम्स की कोटिंग, और अब जा रहे हैं इसे हम माल्टा कुकिंग ऑयल में डीप फ्राई करते जा रहे हैं। इसका जैसे ही गोल्डन सा कलर आएगा, इसे हम निकाल लेंगे और फिर आपके सामने सर्व करेंगे। हम जा रहे हैं ब्रेक पे। आपा ये अभी कवर अप रखेंगे अभी फिलहाल? हाँ, बस ये तकरीबन हो ही गया। ठीक है, बस सर्विंग के टाइम पे भुनी दालचीनी जाएगी और फिर आपके सामने होगी। दोनों रेसिपीज दिखाएंगे जी और मजीद कॉस्ट भी लेंगे, लेकिन फिलहाल ले रहे एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक। और यहाँ क्या खुशबू आ रही है मजेदार सी, क्योंकि जी तैयार हो रहे हैं बहुत ही मजेदार से गोल्डन चिकन नगेट्स। आप इन्हें देख सकते हैं, ये आप रेस्टोरेंट्स में जाते हैं जो बड़े बड़े होते हैं और उनमें जाके ऑर्डर करते हैं जी नगेट्स चाहिए, देखें उनसे भी ज्यादा जबरदस्त तैयार हुए हैं यहाँ पर। इन्हें आप घर पर भी इसी तरह से तैयार कर सकते हैं और जी खुश हो सकते हैं। बच्चे आई एम श्योर इसके सारे दीवाने होते हैं, उनको चाहिए होती हैं ये चीजें, तो उनको बना के दीजिए। अच्छा जी, एक और चीज, वो डिश आउट हो गया है जबरदस्त हमारा ये लौकी का खट्टा दालचा आपके सामने है, आप उसे भी देख सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लग रहा है। सिर्फ उसके ऊपर ये हुआ है कि इसे डिश आउट करने से पहले आपा ने उसके ऊपर भुनी हुई दालचीनी डाली। आपा भुनी हुई थी ना? हाँ, भुनी हुई दालचीनी डाली और उसके बाद हमने इसे डिश आउट कर लिया। अच्छा, ये जो चिप्स हम हल्के से तल के लाए थे ना, तो इसको हम दोबारा जरा और अच्छा कर लेते हैं। ठीक है, ताकि सर्विंग के वक्त अच्छे लगे। यहाँ नगेट्स तो सारे हो गए हैं तैयार आपके सामने, जबरदस्त। अच्छा जी, ये है फ्राइज, इन्हें भी फ्राई कर लेते हैं। इन फ्राइज को देखकर मुझे याद आया, मैं उस दिन आप लोगों के साथ शेयर करने वाली थी। आपा मैंने शायद उस दिन जिक्र नहीं किया था ना, एक दिन मैं शो पर बैठ के कह रही थी कि किसी ने बड़ा एक शानदार वीक का कहा है हमें, हाँ। कि वीक मनाएं ये वाला, और वो किस चीज का कह रहे हैं। तो मुझे अभी एकदम याद आया कि किसी ने कहा था आपा आलू का वीक रखें, रख सकते। तो यानी आलू से बनने वाली हर रेसिपी
उस आलू से वीक में बहुत मौजूद हो, रेसिपीज बनते हैं भाई, है ना। और आलू के छिलकों की बहुत बनती सोचे जरा, हम जो छिलके वेस्ट कर देते हैं और छिलकों से भी बहुत कुछ बन जाता है, तो वो भी हम जानेंगे इंशाल्लाह। तो आपा किसी दिन रखते हैं। रखते हैं, सबको रखते हैं। वैसे क्या अच्छे नगेट्स बने आपा। सही है। क्या अच्छा सॉफ्ट है, अंदर से जूसी, टेस्टी, और जो रेस्टोरेंट में बनता है उससे भी ज्यादा मजेदार बने, वही टेस्टी आपा। वैसे आपा बाकी होते हैं आपकी हर चीज रेसिपी बाहर बहुत के अच्छी होती है। मजे की भी होते हैं बाहर के, लेकिन हम जब खुद पकाते हैं तो हमें इत्मीनान रहता है कि साफ सुथरी चीज है, और कोई टेस्टी गड़बड़ भी नहीं। आपका बहुत मजे का बना, वही टेस्टी। कोई गड़बड़ नहीं है। मैं तो कहती हूँ हर स्कूल की कैंटीन में जाना चाहिए, प्रिंसिपल को रोजाना कैंटीन में जाके देखना चाहिए कि कैंटीन में क्या सफाई है, क्या चीज़ गलत है, क्या चीज़ किस तरह से रखी हुई है। आप देखिए बच्चों की सेहत पे कितना अच्छा असर पड़ेगा। वरना कैंटीन पे तो बहुत कुछ ऐसा मिलता है जो बच्चों को नुकसानदेह होता है क्योंकि पता ही नहीं चलता। गंदे से बर्गर्स या समोसे जैसा कि बच्चे और तो कुछ- भूखे होते हैं, खाते हैं। हर चीज खा लेते हैं बेचारे वो, उस टाइम पे सब अच्छा लग रहा होता है उन्हें। वैसे आपका ये अच्छा आइडिया है स्कूल कैंटीन। नहीं नहीं, देखना चाहिए जरूर, मगर हमारे यहाँ मुश्किल ये है कि हम सिर्फ भेड़ चाल में रहते हैं कि हम बस काम हो जाए। सही कह रही हैं। कॉलर से भी बात करते हैं। अमीना जी फ्रॉम इंडिया। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? दुबेद आपा है आप? हाँ मैं बोल रही हूँ, सुन रही हूँ, बोलो। घर पर हैं। अस्सलाम वालेकुम आपा। वालेकुम अस्सलाम, जीते रहो, खुश रहो, बोलो बेटा। आमीन आमीन। मैं दुबई से बात कर रहा हूँ, मेरा नाम आमिना खातून है, मैं इंडिया हैदराबाद के रहने वाला हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खुशी होती है मुझे। आपको देख के बहुत खुशी होती है कि हमारे इंडिया हैदराबाद की आपा का पकवान इतना जायकेदार है और आपकी दुआ भी बहुत पसंद आती। शुक्रिया भाई, बहुत। जीते रहे, खुश रहे। आमीन आमीन। मेरे बच्चे हैं, आप दुआ कीजिए, 3 की शादियाँ हो गई, 1 की शादी होना है, उनके लिए दुआ जरूर कीजिए। इंशाल्लाह। और कुछ देखो गोल्डन चिकन नगेट्स, अज्जा चिकन बोनलेस आधा किलो, अंडे 3 अदद, पिसी सफेद मिर्च 1 चाय का चमचा, मैदा 1 खाने का चमचा, कॉर्नफ्लावर 2 खाने के चमचे, सोया सॉस 2 खाने के चमचे, सफेद सिरका 2 खाने के चमचे, ब्रेड क्रम्स हस्बे जरूरत, तेल तलने के लिए हस्बे जरूरत, नमक हस्बे जायका। तरकीब: बोनलेस चिकन की बोटियां बनाकर उन्हें हल्का हल्का कुचलें। अब इनमें सोया सॉस, सफेद सिरका, मैदा, कॉर्नफ्लावर, नमक, पिसी सफेद मिर्च और मस्टर्ड पाउडर अच्छी तरह मिला के 10 मिनट के लिए रख दें। अब अंडे फेंट कर रखें। फिर एक एक चिकन बोटी को पहले फेंटे हुए अंडे में डिप करके ब्रेड क्रम्स लगाएं। अंडे में डुबोकर दोबारा ब्रेड क्रम्स लगाएं और हस्बे जरूरत तेल में डीप फ्राई कर लें। जब वो गोल्डन ब्राउन हो जाए तो निकाल के टिश्यू पेपर पर रख दें ताकि चिकनाई जज्ब हो जाए। मजेदार गोल्डन चिकन नगेट्स तैयार हैं।